तो दोस्तों आज की वीडियो में होने वाला है थार और ट्रैक्टर के बीच में टग ऑफ वॉर। तो गाइस सबसे पहले बारी आती है फर्स्ट राउंड की और सभी राउंड में होने वाला है 4x4 का यूज। 3, 2, 1, go! तो दोस्तों फर्स्ट राउंड में तो हमारी थार हार चुकी है। तो सेकंड राउंड देखने से पहले अगर आप भी थार के फैन हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो। अगर आप ट्रैक्टर के फैन हो तो कमेंट में #ट्रैक्टर लिख लो। 3, 2, 1, go! तो गाइस इस राउंड में भी थार हार चुकी है। अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर दो। कमेंट सेक्शन में इंस्टाग्राम का लिंक पिन